হ্যালো গাইস আপনার সবাই কেমন আছেন আশা করি ভালো আছেন আপনারা তো একটা কথা বলতে যাচ্ছিলাম আমি আমি এখন আছি কাশ্মীর সবাই বলে এটা জান্নাত কাশ্মীর সত্যিই এটা জান্নাত কাশ্মীর এখানে না আসলে আমি বুঝতে পারতাম না আমি এখন আছি পাহাড়ের ওপরে এইখান থেকে শুধু রাউন্ডটা দেখো রাউন্ডটা কেমন লাগে মানে অসাধারণ এখানে যা লাগছে সত্যি ও সাইডেও একটা বড় পাহাড় আছে ওখানে ওটা মতন ক্ষমতা নাই আমাদের দেখো এখান থেকে আমার সাথে এখন আমার একটা ফুফু ভাই আসছে ওই সাথে আমি এসেছি কাশ্মীরে কিছু বলতে চাই দেখো আসলাম আলাইকুম ये तो आ गया वेस्ट बंगाल से मगर एक चीज़ है ये इसने मैंने इसका बहुत बार फ़ोन किया आ जा तुम कश्मीर मगर इसने बताया थोड़ा इधर पंगा है इधर लड़ाई होता है इधर झगड़ा होता है इसलिए ये आ गया खुद आ गया ये कश्मीर तो इसका सच बोलो कितना मज़ा है इधर इतना मज़ा है इसका भी मन होता है मैं बाहर नहीं जाऊँगा मगर ये कश्मीर सच में जन्नत है जन्नत सच में इतना मज़ा है सच में इतना मत है तुम नहीं आएगा समझ नहीं आएगा तुमको एक बार आके देख लो मगर एक बार आ जाओ तुम कश्मीर में सच में जन्नत हैं बोलते है हैं जन्नत है क्यों एक बार आ जाओ तुम देखो कश्मीर कैसा है ब्यूटीफुल है बहुत अच्छा जगह है इधर तो एक है टूरिस्ट जगह हैं दूध पथरी पहलगाम और विंडो साइड में है ये क्या नाम है इसका तोस मैदान और दूसरे साइड में है इधर पहलगाम इधर आ जाओ

गुजारिश करता हूँ इधर इस इतना ये देखेगा वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करो ज़्यादा से ज़्यादा क्या लाइक करो क्यों इतना अच्छा है सीनरी नेक्स्ट ब्लॉक में हो जाएगा अगर तुम देखेगा तो इधर सब कुछ दिखेगा कश्मीर का व्यू कैसा है कहाँ क्या है मैं सब कुछ डालूंगा ने नेक्स्ट ब्लॉग में अल्लाह हाफिज़ अल्लाह हाफिज़